कहानी का नाम चिड़िया और उसके बच्चे, भाग दो ढो। अगले दिन मौसम सुहावना था। चिड़िया अपने बच्चों को उड़ना सिखाने लगी। वह बोली, अब तुम बड़े हो गए हो, घोंसले से बाहर निकलो और अपने पंख फैलाओ। चीकू ने कोशिश की और थोड़ा उड़ गया। मीका ने भी हिम्मत की, लेकिन पीहू डर गई। वह बोली, माँ, मैं गिर जाऊंगी। चिड़िया मुस्कुराई और बोली, गिरना ही उड़ना सीखने का पहला कदम होता है पीहू। पीहू ने आंखें बंद की, पंख फैलाए और धीरे धीरे उड़ने लगी। थोड़ी देर में तीनों बच्चे आसमान में मम्मी के साथ उड़ रहे थे। नीले आसमान में खुशी से चहकते हुए चिड़िया बोली, देखो बच्चों, अगर तुम डर को हरा दो तो पूरी दुनिया तुम्हारी है। सीख, डर को जीतकर ही हम आगे बढ़ सकते हैं।